एक चौंकाने वाला फैक्ट सुनो। एक छींक से लाखों कीटाणु हवा में फैल सकते हैं। जब हम छींकते हैं तो मुंह और नाक से बहुत बारीक पानी की बूंदें तेज रफ्तार से बाहर निकलती हैं। इन बूंदों के साथ बैक्टीरिया और वायरस हवा में कई फीट तक फैल जाए। यही वजह है कि सर्दी, खांसी और फ्लू इतनी तेजी से फैलते हैं। इसलिए याद रखो, छींकते समय मुंह ढकना या कोहनी का इस्तेमाल करना एक छोटी आदत है, लेकिन बीमारियों से बचाव का बहुत बड़ा तरीका है।